जहां क्रोध आसान लगता है और धैर्य कठिन। पर श्री कृष्ण कहते हैं, जो कठिन को चुन लेता है वही दिव्यता को पा लेता है। सहनशीलता का अर्थ है दर्द को महसूस करना, पर उस दर्द को विष बनने से रोक देना। ये वो शक्ति है जो भीतर के तूफान को भी शांत बना देती है। जब तुझे लगे कि सब तेरे विरुद्ध है, याद रख, ये वही क्षण है जब ईश्वर तुझ में अपनी परीक्षा लिख रहा होता है। और जो इन क्षणों में टिक जाता है वो सिर्फ मनुष्य नहीं रहता, वो चेतना बन जाता है।